हेलो दोस्तों, सदर आपको प्रणाम दोस्तों। मैं आज बात करने वाला दोस्तों, ये दोस्तों ठंड के दिनों में दोस्तों यदि चलते वक़्त सुबह या शाम को जब टहलते हैं दोस्तों या दिनचर्या के जो काम होती है दोस्तों, भाग-दौड़ होता है। इसमें क्या है दोस्तों कि ठंड के दिनों में दोस्तों यदि आपके घुटने से बराबर चलते वक़्त कट-कट की आवाज़ ये सब उत्पन्न होती है, तो दोस्तों घबराने की कोई बात नहीं है। होम्योपैथी में एक अच्छी मेडिसिन है जिसका नाम है दोस्तों कैलकेरिया फास्ट। आप इसको दोस्तों 3x पोटेंसी में आप इसको ले सकते हैं दोस्तों। और ये दवा लेने से पहले दोस्तों अपने नज़दीकी होम्योपैथ से कंसल्ट कर लीजिएगा, तब इस दवा को आप ले सकते हैं दोस्तों। क्या वीडियो केवल आपके इन्फॉर्मेशन के लिए बताया जा रहा है दोस्तों, ना कि अपने सुनने के लिए। जो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे वीडियो देखते तब तक के दोस्तों धन्यवाद आपको।